तो आप अपने बच्चों को ना ये बाल रक्षा कफ सिरप दे सकते हो। ये 100% नेचुरल होती है। फिर से गोधुली वालों की है, संस्कृति आर्य गुरुकुलम की तरफ से है ये, और गौ संस्कृति नाम से इसका ब्रांड है। आप ये बच्चों को दे सकते हो, इससे बच्चों को ना कफ कोल्ड ये सब नहीं होगा। गुड मॉर्निंग, हरे कृष्णा। और सुबह सुबह 5:30 बज रहे हैं। मैंने नहा लिया है और मैं अभी कर रही हूँ गाजर के जूस की प्रिपरेशन हस्बैंड के। और ये चिया सीड वाटर है, मैं इसको हल्का सा वार्म कर रही हूँ, मतलब गुनगुना सा थोड़ा। तो बस ये हो गया है और इसमें 1 चम्मच शहद मिला के मैं इसको पीऊँगी। मैंने नहा लिया है और नहा धो के वाला सूट पहना है जो कि मैंने आपको दिखाया था कल। और अभी मैं अपना जो चिया सीड वाटर है वो ले रही हूँ, उसमें 1 चम्मच शहद डालेंगे। सब लोग सो रहे हैं, हस्बैंड गए हैं वॉक पे। ये हनी है मेरे पास में, तो इसमें 1 चम्मच शहद डालूंगी और इसे पीऊँगी बैठ के। वैदिक को स्कूल छोड़ने के लिए जा रहे हैं। ठंड बहुत बढ़ गई है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है। तो आप अपने बच्चों को ना ये बाल रक्षा कफ सिरप दे सकते हो। ये 100% नेचुरल होती है। फिर से गोधुली वालों की है, संस्कृति आर्य गुरुकुलम की तरफ से है ये, और गौ संस्कृति नाम से इसका ब्रांड है। आप ये बच्चों को दे सकते हो, इससे बच्चों को ना कफ कोल्ड ये सब नहीं होगा। जी को राधा रानी को नहला दिया है, आरती भी हो गई है सुबह की। और अभी बस मैं इन्हें दूध दे रही हूँ, गरम दूध दे रही हूँ नहाने के बाद में। तो बस स्नान कर लिया है। सब कान्हा जी का दूध ठंडा कर रही हूँ, उनको दे देती हूँ। और फिर मैं बनाऊँगी 1 कप अदरक की चाय। तो क्योंकि ना सर्दियों में मैं एक टाइम ज़रूर चाय पीती हूँ, मेरे को ना बहुत जल्दी मतलब कोल्ड हो जाता है, तो इस वजह से मैं मसाला चाय बना के पीती हूँ, एकदम वाली मसाला चाय। उसके बाद में मैं गोधुली की चाय पीती हूँ। तो कभी कभी लेती हूँ, ऐसे सर्दियों में भी रोज़ नहीं पीती, कभी कभी पीती हूँ जब मन होता है या गला ख़राब सा लगता है तब। तो बस अभी मैं बना रही हूँ आज अदरक वाली चाय। और आज ना मैंने ब्रेकफास्ट तो बहुत सुबह सुबह ही कर लिया था। आज मैंने ना मैं उठ गई, ये जब मैं मॉर्निंग में 5:30 बजे नहा के आ गई थी, उसके बाद ही मुझे इतनी ज़ोर से भूख लग रही थी। फिर मैंने ना 7 बजे ही ब्रेकफास्ट कर लिया था। जैसे ही बना तो मैंने फटाफट से खा लिया था। दोस्तों सबसे ज़्यादा ना लेडीज़ को क्या प्रॉब्लम होती है सर्दियों में, उनके हैंड्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्श मतलब फट जाते हैं सर्दियों में काम करने की वजह से। जैसे कि आप कुछ खाना बना रहे हो तो बार बार पानी में जितनी बार हाथ जाएगा आपके जो हाथ हैं वो फटेंगे। तो सबसे अच्छा ऑप्शन क्या होता है, हम लोग बहुत सारी हैंड क्रीम्स और ये सारी चीज़ें देखते हैं मार्केट में, कितनी भी नेचुरल हो, लेकिन उनको लगाकर आप खाना नहीं बना सकते। मतलब उसको लगा के आप आटा नहीं गूंथ सकते, उसको लगा के आप कपड़े नहीं धो सकते। तो
बार बार हैंड क्रीम वाला झंझट, और जैसे जो मेंस है उनके साथ तो चल जाएगा क्योंकि उनको लगा के सिर्फ बैठना है, लेडीज़ का ये नहीं होता, हर बार उनको कुछ ना कुछ हाथ पानी में जाएगा ही। तो आप क्या कर सकते हो, बेस्ट चीज़ होती है आप कैस्टर ऑयल ले लो, या फिर आप जैतून का तेल ले लो, सरसों का तेल ले लो, नारियल का तेल ले लो, या देसी गाय का घी ले लो। तो मेरे पास में ना, मैं जब भी रूम में आती हूँ ना, ये तेल मेरे पास रखा होता है, और ये ऑयल मैं लेती हूँ इस तरीके से हाथ पे, और अपने हाथों पे ना इस तरीके से मालिश करती रहती हूँ इसकी। तो सर्दियों में आप कम से कम नहीं तो जितनी बार हैंड वॉश करें उतनी बार आप अपने पास में रख लें, नहीं तो किचन में जब भी जाती है तब अपने आसपास घी देखती है, तेल देखती है, जो भी ऑयल आपके पास में अवेलेबल होता है खाने वाला, वो तेल आप अपने हाथों पे इस तरीके से मालिश कर लो और पैरों पे लगा लो, जहाँ पे आपकी स्किन आपको ड्राई लगती है ना वहाँ पे आप लगा लो। तो ये जो हाथ है जो बार बार खाने में जाते हैं हमारे, तो ये जो केमिकल फ्री ऑयल है, ऑयल मतलब केमिकल फ्री आपकी क्रीम है, आप देखना आपके हाथ जो है वो फटेंगे भी नहीं, बहुत सॉफ्ट रहेंगे। तो ये एक मतलब थेरेपी आप समझ सकते हो, ये मैं अपने हाथों के साथ में करती हूँ। तो मेरे हाथ बिल्कुल भी नहीं फटते हैं सर्दियों में, चाहे मैं कितने भी, और मैं सारे कपड़े अपने हाथ से धोती हूँ, बर्तन सारे हाथ से धोती हूँ। तो हर जगह मतलब साबुन है, केमिकल है, तो उनसे इस तरीके से मैं अपने हैंड्स को सेफ रखती हूँ। तो आप लोग भी ये चीज़ अपना सकते हो सर्दियों में स्पेशली। तो आप लोग और हैंड क्रीम्स जो होती हैं वो आप यूज़ ना करके ये यूज़ करो, आपके हैंड्स कभी भी नहीं फटेंगे। अब मैं जा रही हूँ वैदिक को स्कूल से लेने के लिए, और इतना सारा सामान है मेरे पास में, कुछ टेलर मास्टर जी को देना है, प्रेस का कपड़े हैं, और बस अब मैं जाती हूँ। मास्टर जी को सूट्स दे दिए हैं अपने, और वैदिक भी आ गया है। अब हम लोग जा रहे हैं घर पे। तो सूट वगैरह मैं ले आई हूँ, मेरा 1-2 सूट्स और थे, तो बस अभी मैं बना रही हूँ रागी की रोटी, और ये मेरे पास रागी का आटा है, इससे रागी की रोटी बना रही हूँ, और घी और जो शक्कर होती है उसके साथ हम लोग इसको खा रहे हैं, बहुत टेस्टी लगती है। वैदिक को पसंद आ रही है, वैदिक कह रहा है मुझे और बना दूँ। इस तरीके से बनती है, ये बन रही है रागी की रोटी। और आज मम्मी जी ने साग बनाया था, ये रहा। तो ये मैं बताऊँ कैसे बेलती हूँ। ऐसे आटा लिया, आप थोड़ा सा पिलोथन लगा सकते हो, और उंगली से बेलते हैं इसको। तो इस तरीके से आप इसको बेलो धीरे धीरे। इसमें पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, पोटेशियम, जिंक, सारी चीज़ें होती है, विटामिन B12, बहुत सारी चीज़ें इस रोटी में होती है। और वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी है, डायबिटीज़ वालों के लिए बहुत अच्छी है, BP लो के लिए बहुत अच्छी है।